नमस्कार दोस्तों। मौसम अपनी करवटें धीरे धीरे बदल रहा है। बरसात के मौसम शुरू हो रहे हैं। कभी तेज़ बारिश, कभी तेज़ धूप, जिसके कारण जो है सर्द गर्म की समस्या देखी जा रही है, जिसके कारण सर्दी, खांसी, बुखार, गला दर्द ऐसी कई तरह की समस्याएं देखी जा रही हैं। तो आज हम इन्हीं के बारे में बात करेंगे और इसकी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानकारी दूंगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो मैं डॉक्टर अमित, आपका इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, मौसम ने अपनी करवटें बदलना शुरू कर दी है। कभी तेज़ बारिश, कभी तेज़ धूप, जिसके कारण सर्द गर्म की समस्या बहुत ज़्यादा देखी जा रही है। कुछ पर्सन पूरा दिन धूप में काम करते हैं या कुछ पर्सन जो है बारिश में भीग जाते हैं। कुछ पर्सन जो है बारिश में भीगना पसंद करते हैं, स्पेशली बच्चे अगर बारिश में भीग जाते हैं या पूरा दिन तेज़ धूप में वर्क करते हैं, वेदर चेंज होता है तो जैसे वो घर जाते हैं तो एकदम नहा लेते हैं या पंखे के नीचे बैठ जाते हैं या फ्रिज से ठंडा पानी, कोल्ड ड्रिंक या कोई ठंडी चीज़ या कोई ऐसी चीज़ खा लेते हैं जो जल्दी इसकी चपेट में आ जाते हैं। और ऐसा नहीं है कि हर पर्सन इसकी चपेट में आ जाता है। वही पर्सन इसकी चपेट में आते हैं सर्द गर्म की, जैसे मौसम चेंज हो रहा है, जिनका इम्यून सिस्टम डाउन रहता है। क्योंकि हर फैमिली में जो मेंबर रहते हैं, एक जैसा खाना रहता है, एक जैसा इनका इन्वायरमेंट रहता है, फिर भी उनमें से एक पर्सन बार बार बीमार पड़ता है। तो उसका बीमार पड़ने का कारण उनका खाना पीना या मौसम का चेंज होना नहीं है, बल्कि उनका जो इम्यून सिस्टम है वो डाउन है, इसलिए वो उसकी जल्दी चपेट में आ रही है। जिनका इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग रहता है, वो जितना भी बारिश में भीगे या कुछ भी हो, वो उसके अगेंस्ट लड़ता रहता है, यानी कि उनका इम्यून सिस्टम उसके अगेंस्ट वर्क करता है, अगेंस्ट उनके वर्क करता है, इसलिए वो जल्दी बीमार नहीं पड़ते। बट जिनका जो वीक रहता है वो जल्दी इसकी चपेट में आ जाता है, उनको जल्दी सर्दी, खांसी, बुखार, गला दर्द ऐसी समस्या देखने को मिलती है। तो आज हम इन्हीं की होम्योपैथी मेडिसिन के बारे में बात करेंगे, जो कि बार बार बीमार पड़ते रहते हैं। जैसे वेदर चेंज हो, वो जल्दी उसकी चपेट में आ जाते हैं, बरसात में पानी यानी कि बारिश में भीग जाते हैं, बरसात में जो समस्या देखने को मिलती है। तो उन्हीं की होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानकारी दूंगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलते हैं अब होम्योपैथिक मेडिसिन की तरफ। दोस्तों, पहली होम्योपैथिक मेडिसिन है एकोनाइट नेप्लेस। तो इस मेडिसिन का पिक्चर मैं आपको यहाँ पे लगा दूंगा स्क्रीन पे, जहाँ से आप अच्छे से देख सकते हैं। दोस्तों, ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन एक्यूट कंडीशन में, और इसको फर्स्ट स्टेज की मेडिसिन भी कहा जाता है। दोस्तों, जब भी किसी पर्सन को सर्दी, खांसी, बुखार, छींके आना, नाक का बहना, गला दर्द यानी किसी भी तरह की समस्या होती है एक्यूट कंडीशन में, तो उसमें इसका यूज़ किया जाता है। और इसको यूज़ किया जाता है फर्स्ट स्टेज में, यानी कि जैसे मान लीजिए किसी पर्सन को अभी सर्दी, खांसी, बुखार की समस्या हो जाती है और 24 घंटे यानी 1 से 2 दिन के अंदर इसका यूज़ किया जाता है, यानी कि इसको तभी फर्स्ट स्टेज की मेडिसिन कहते हैं। तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती है। उन केसेस में 30 पोटेंसी में 3-4 बूंदे दिन में आपने 3 बार यूज़ करनी है, सुबह, दोपहर, शाम को दिन में 3 बार यूज़ करें, काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। और दोस्तों, जो मैं आपको मेडिसिन बता रहा हूँ, जिन मेडिसिन के साथ आपके लक्षण मिलते हैं, सिम्टम मिलते हैं, उन्हीं को यूज़ करिएगा। तो एकोनाइट आपने यूज़ करनी है फर्स्ट स्टेज में। दोस्तों, अब चलते हैं दूसरी होम्योपैथिक मेडिसिन, जिसका नाम है फेरमफोस। दोस्तों, फेरमफोस बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है और इसको सेकंड स्टेज की मेडिसिन भी कहा जाता है। जैसे कि मैंने आपको बताया, फर्स्ट स्टेज की जो मेडिसिन रहती है वो रहती है एकोनाइट नेप्लेस, यानी कि स्टार्टिंग जैसी कंडीशन क्रिएट होती है तो 1-2 दिन के अंदर आपने इसको यूज़ करना। अगर आपने 1-2 दिन के अंदर कोई मेडिसिन यूज़ नहीं करी, उसके बाद आप मेडिसिन ले तो आपने लेनी है फेरमफोस, जो कि बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती है। सर्दी, खांसी, बुखार, गला दर्द, किसी भी तरह की समस्या रहती है एक्यूट कंडीशन की और जो सेकंड स्टेज में पहुंच चुके हैं, तो आपने वहाँ पे यूज़ करनी है फेरमफोस 6x पोटेंसी में, जो कि आपने 4-4 टैबलेट दिन में 3 बार चूसना है। इसको चबाना नहीं है, ना पानी के साथ लेना, इसको चूसना है। और बच्चों को कैसे लेनी है दोस्तों, जो डोजेस रहती हैं बड़ों की अलग रहती हैं, बच्चों की अलग रहती हैं। तो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा कि बच्चों को कैसे यूज़ करनी है, बड़ों को कैसे यूज़ करनी है, तो मैं आपको लास्ट में इसकी डिटेल में बता दूंगा। पहले हम मेडिसिन कंप्लीट कर लेते हैं, लास्ट में आपको इसकी डोजेज भी बता दूंगा कि कैसे कैसे इन डोजेस को लेना है। दोस्तों, तीसरी होम्योपैथिक मेडिसिन रहती है डलका मारा। डलका मारा बरसात के सीज़न में बहुत ही अच्छे रिजल्ट देती है, यानी कि रेनी सीज़न की बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन। जैसे वेदर चेंज हो रहे हैं, सर्द गर्म की समस्या देखने को मिलती है, बरसात में भीग जाते हैं, जिसके सर्द गर्म की समस्या हो जाती है, सर्दी, खांसी, बुखार, गला दर्द, किसी भी तरह की समस्या क्रिएट होती है बरसात के मौसम में, रेनी सीजन के कारण, यानी बरसात में भीग जाते, उसमें डलका मारा बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देती है। उसको आपने यूज़ करना 30 पोटेंसी में 3-4 बूंदे दिन में 3 बार यूज़ करें, रिजल्ट देखने को मिलता है। दोस्तों, नेक्स्ट मेडिसिन है इचनेशिया मदर टिंचर। जो पर्सन बार बार बीमार पड़ता है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि हर फैमिली में जो मेंबर रहते हैं उनमें से एक मेंबर बार बार बीमार पड़े, यानी कि उनका इम्यून सिस्टम डाउन रहता है, तो ये मेडिसिन करती है क्या, जो हमारा इम्यून सिस्टम है उसको बूस्ट करती है, हमारे रोगों से लड़ने की शक्ति उसको बूस्ट करती है, ताकि पर्सन बार बार बीमार ना पड़े। चाहे बच्चा हो, बड़ा हो, बुजुर्ग हो, सभी में ये बहुत अच्छे रिजल्ट देती है, इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने में हेल्प करती है। तो इसको आपने यूज़ करना है मदर टिंचर फॉर्म में 15 से 20 बूंदे 1 चौथाई कप पानी में दिन में 3 बार यूज़ करना है। दोस्तों, जो भी मैं आपको
डोजेज बता रहा हूँ वो बड़ों की डोज है, और बच्चों की जो डोज रहेगी मैं आपको लास्ट में ज़रूर बताऊँगा कैसे आप बच्चों को यूज़ करें। दोस्तों उसके बाद नेक्स्ट मेडिसिन रहती है फेरोसिन सिरप, जो कि एक बहुत ही इफेक्टिव सिरप है जब भी पर्सन को सर्दी, खांसी, बुखार, गला दर्द, सर दर्द, बदन दर्द यानी कि सर्द गर्म की समस्या हो जाती है करेक्ट, तो उसमें ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है, जिसको कि आपने यूज़ करना है 10 ml दिन में 3 बार यूज़ करें। तो इस सिरप का भी पिक्चर मैं आपको यहाँ पे लगा दूंगा जहाँ से आप अच्छे से देख सकते हैं। दोस्तों ये मेडिसिन आपने यूज़ करें जो कि मैंने आपको बताया, अगर आपको फर्स्ट स्टेज यानी कि अभी आपको सर्दी खांसी समस्या हो रही है फर्स्ट स्टेज है, तब आपने एक्कोनाइट यूज़ करनी है। अगर आप उस टाइम मेडिसिन ले लेते हैं, बाद में लेते हैं 1-2 दिन के बाद, अगर सेकंड स्टेज में पहुंच जाते हैं तो वहाँ पे आप अपने यूज़ करनी है फेरमफोस यूज़ करनी है। तो ऐसे आपने 2 स्टेज वाली जो मेडिसिन बताई, फर्स्ट स्टेज सेकंड स्टेज वाली, तो वैसे आपने इनको सिचुएशन के हिसाब से यूज़ करना है। साथ में आपको डलका मारा यूज़ करने, अगर आप बार बार बीमार पड़ते तो अपनी चिनेशिया यूज़ करें। तो ऐसे अपने इन मेडिसिन को यूज़ करना, साथ में अपने सिरप का यूज़ करना, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। दोस्तों अब चलते हैं डोजेस की तरफ कि इन मेडिसिन को बड़े पर्सन को किस तरह यूज़ करना है, छोटे पर्सन को यानी कि बच्चों को किस तरह यूज़ करना है। दोस्तों जितनी भी मैंने आपको मेडिसिन के साथ डोजेस बताई वो बड़े पर्सन है कि नहीं, बड़ों को किस तरह यूज़ करनी। अब चलते हैं कि छोटे पर्सन के बच्चों की तरफ, भी बच्चों को कैसे ये मेडिसिन यूज़ करनी। दोस्तों जितनी मैंने डोजेस बताई है 3 से 4 बूंदे डायरेक्टली बड़ों को लेने, तो उससे आपने आधी डोज कर देना है, इनकी 1 से 2 बूंदे डायरेक्टली बच्चे को दे सकते हैं। अगर बच्चा डायरेक्टली नहीं ले पाता तो 1 चम्मच में 4 से 5 बूंदे डायरेक्टली आपने पानी में डालनी, फिर बच्चे को पानी पिला देना। या वैसे भी नहीं ले सकते तो फिर आपने ग्लोब्यूल्स यानी कि जो उसमें गोली रहती है, मीठी मीठी गोली जो बच्चे पसंद करते हैं, तो उसमें डाल के आप बच्चे को 2 से 3 गोली वैसे भी आप यूज़ करवा सकते हैं, जैसे कि एक्कोनाइट हो गया, फेरमफोस हो गया जो कि टैबलेट में ऑलरेडी आता है पहले से। फेरमफोस 6x के जो टैबलेट रहते हैं वो ऑलरेडी वैसे आते हैं, तो आप वैसे बच्चे को खिला सकते हैं। या फिर छोटा बच्चा रहता है, कुछ साल का है, कुछ मंथ का बच्चा रहता है, तो उसको आपने 1 चम्मच में वो 1 से 2 टैबलेट, यानी कि बड़े ले रहे थे 4 टैबलेट, बच्चों को देनी है 2 टैबलेट। अगर छोटा बच्चा वैसे भी नहीं खा पाता है, चबा नहीं सकता है, तो वह 1 चम्मच पानी में ले और दूसरे चम्मच के साथ उसको यानी कि 2 टैबलेट आपने पानी में डालें, दूसरे चम्मच से उसको पिघला देना, उसको मैश कर देना, फिर वो पानी बच्चे को पिला सकते हैं। फेरमफोस ऐसे यूज़ कर सकते हैं। अब चलते हैं मदर टिंचर की, मदर टिंचर को किस तरह यूज़ करना है बच्चों को। दोस्तों आपने जैसे बड़ों को आपने दी 15 से 20 बूंदे, तो छोटे बच्चे को यानी कि बच्चे को आपने देनी है 5 से 10 बूंदे 1/4 कप पानी में दिन में 3 बार यूज़ करें, अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। अगर कड़वापन ज़्यादा लगता है बच्चे को, वहाँ पे कड़वी लगती है, तो थोड़ा सा हल्का शहद उसमें डाल के आप बच्चे को पिला सकते हैं, तो वैसे यूज़ करना है। अब चलते हैं सिरप की तरफ कि सिरप कैसे देना है। तो बच्चों को आपने सिरप देना है 5 ml दिन में 3 बार यूज़ करें, अच्छे रिजल्ट देखने को मिलता है। तो इस तरह आप बच्चों को ये मेडिसिन दे सकते हैं, जो भी डोजेज बड़ों को रहती है उससे आधी डोज करके बच्चे को दे सकते हैं। और किस किस तरह दे सकते हैं बच्चे को, तो आप वो भी मैंने आपको बता दें, तो किस किस तरह आप बच्चों को खिला सकते हैं, कैसे बच्चे को पिला सकते हैं, इस तरह आप इन मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ में आपको दिखाई देगी रेड कलर की सब्सक्राइब की बटन, तो उसको दबाना ना भूलें। साथ में आपको दिखाई देगा बेल का आइकन, तो उसको भी दबाना ना भूलें। इससे होगी जैसे मैं होम्योपैथी से रिलेटेड, हेल्थ से रिलेटेड वीडियोज़ लेके आऊँगा, उनका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।